एक बार दिल्ली में एक बहुत ही विलासी और अमीर सेठ जी रहते थे। उन्हें खांसी की बीमारी लग गई और लंबे समय तक उससे उन्हें छुटकारा ना मिल सका, क्योंकि उन्हें आदत थी खट्टा दही खाने की, खट्टा अचार और इसी प्रकार की दूसरी खट्टी चीज़ें। वह जिस भी वैद्य जी के पास जाते, वो कहता कि आपको ये चीज़ें खानी छोड़नी पड़ेंगी, उसके बाद ही आप ठीक हो सकते हैं। सेठ जी ने बहुत ही इलाज कराया, लेकिन परहेज ना करने की वजह से वे खांसी से छुटकारा ना पा सके। अंत में वे एक वैद्य जी के पास गए जो उन्हें जानता था। उन्होंने कहा, मैं आपकी चिकित्सा तो कर सकता हूँ और उसके साथ में आप जो चाहें वो खाते भी रहिए। सेठ जी प्रसन्न हो गए। सेठ जी ने कहा, अच्छा तो आप मुझे दवाई दीजिए। वैद्य जी ने उनको दवाई दी और कहा, आप खट्टी चीजें भी खाती रहिए और कुछ दिनों के बाद मुझे दिखाइए। जब कुछ दिनों के बाद सेठ जी दोबारा वैद्य जी के पास गए तो उन्होंने कहा कि वैद्य जी, खांसी बड़ी तो नहीं लेकिन कम भी नहीं हुई। वैद्य जी ने कहा, आप मेरी दवाई खाते रहिए, खट्टी चीजें भी खाते रहिए, इससे आपको 3 लाभ होंगे। सेठ जी ने पूछा, कौन कौन से? वैद्य जी बोले, पहला लाभ यह होगा कि घर में आपके कभी चोरी नहीं होगी। दूसरा लाभ यह होगा कि आपको कभी कुत्ता नहीं काटेगा। और तीसरा यह कि आपको कभी बुढ़ापा नहीं आएगा। सेठ जी बहुत आश्चर्यचकित हो गए और उन्होंने पूछा, ये तो बहुत अच्छी बातें हैं, परंतु खांसी और खट्टी चीज खाने से इन सब का क्या मतलब? वैद्य जी ने कहा कि अगर खांसी हो और खट्टी चीजें भी खाते हैं तो खांसी कभी अच्छी नहीं होगी। दिन में भी खांसोगे, रात में भी खांसोगे, और जब रात रात भर खांसोगे तो आपके घर में चोर कैसे आएगा? अर्थात चोरी भी नहीं होगी। और जब खांस खांस करके आप बहुत कमजोर हो जाओगे तो लाठी के बिना आप उठ भी नहीं सकते। लाठी लेकर के चलोगे तो आपको कुत्ता भी नहीं काटेगा। और तीसरा, जब बीमारी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी तो आप जवानी में ही मर जाएंगे, तब आपके ऊपर बुढ़ापा कैसे आएगा? तो ये 3 चीज़ें जो हैं आपको बहुत ही लाभ पहुंचाएंगी। सेठ जी के दिमाग में यह बात घर कर गई और उन्होंने उस दिन से खट्टी चीज़ें खाना छोड़ दिया और उनकी खांसी भी बहुत जल्दी ही ठीक हो गई।